दोस्तों ये आदमी गाड़ी का टायर के नीचे फोन को रख देता है और गाड़ी के अंदर से निकल जाता है और ये आदमी देखता है तो ये फोन टूट गया होता है और कहता है रुक जाओ मेरे मालिक को बुलाता हूँ। और इसका मालिक आता है तो इसको बोलने लगता है और कहता बता ये फोन क्यों तोड़ा। तो ये आदमी कहता चलो सरपंच के पास, तब बताता हूँ और ये सब सरपंच के पास आता है। तो कहता अरे सरपंच जी देखो मेरा फोन तोड़ दिया। तो ये आदमी इसका सारा बात बताता है। तो अब इसके साथ जो करता है ना, उसे देखने से पहले आप लोगों में से जो कोई पढ़ाई करता है वह लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अब इसको पकड़कर जेल में ले जाता है।